अल्लाह अकबर की आवाज़ें और तेज़ होती हुईं। कहाँ हैं हमारी सनातन परंपरा के वो रखवाले जो अभी बिस्तर नहीं छोड़ पाए हैं। प्रयागराज त्रिवेणी का पावन क्षेत्र ऋषि भरद्वाज की तपस्थली, निषाद राज के श्रृंगवेरपुर के पास का ये स्थान वनगमन के दौरान सबसे पहले श्री राम यहीं आए थे और केवट ने उनको पार कराया था नाव से अपनी। आवाज़ें देखिए। हमारी दिशा या दशा क्या है हम इससे समझ सकते हैं। ये इधर भी आवाज़ आती हुई देखिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हम लोग अब तक जय महाकाल नहीं कह पाए आवाज़ों के साथ। देखिए तेज़ आवाज़ होती हुई।